घने जंगल में सभी जानवर अपने शासक शक्तिशाली शेर के निरंतर भय में रहते थे। हर दिन शेर की दहाड़ पूरे जंगल में गूंजती थी, जो अधिकार और प्रभुत्व का पर्याय थी। जानवर उसकी हर आज्ञा का पालन सम्मान से नहीं, बल्कि इस डर से करते थे कि उसकी अवज्ञा करने पर क्या हो सकता है। इन जीवों में एक छोटा डरपोक खरगोश भी था, जंगल के दुर्जय निवासियों के बीच एक ऐसा प्राणी जो देखने में तुच्छ लगता था। फिर भी खरगोश के हृदय में अंधेरे में एक अकेली मोमबत्ती की तरह साहस टिमटिमा रहा था। उस भय के बावजूद जो उसे और उसके साथी प्राणियों को जकड़े हुए था, खरगोश का मानना था कि एक बेहतर रास्ता है। एक दिन जब शेर उसके राज्य में टहल रहा था, खरगोश ने एक साहसिक कदम उठाने का फैसला किया। अपनी पूरी हिम्मत जुटाकर वह शेर के पास पहुंचा। उसकी धीमी आवाज कांप रही थी, लेकिन उसका संदेश स्पष्ट और गहरा था। हे शक्तिशाली शेर, खरगोश ने कहा, क्या तुम्हें डर के साथ शासन करना चाहिए? क्या सम्मान और प्रेम के साथ आदेश देना बेहतर नहीं है? शेर, जो बिना मांगी सलाह के बजाय अटूट समर्पण का आदी था, अचंभित रह गया। उसने उस छोटे जीव को जिज्ञासा से देखा। उसकी आंखों में एक मनोरंजन का भाव था। यहाँ एक ऐसा व्यक्ति था जो शिकार और पदानुक्रम से परे की बातें कहने का साहस कर रहा था। उस दुर्लभ क्षण में जंगल शांत हो गया, सांस रोककर शेर की प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा कर रहा था। क्या वह इस जबरदस्त दुस्साहस पर अपना क्रोध प्रकट करेगा? हालांकि शेर को अपने भीतर कुछ हलचल महसूस हुई, एक ऐसी भावना जो आदिम शक्ति की परतों के नीचे सुप्त पड़ी थी। शेर हंसा, एक गूंजती हुई लेकिन कोमल आवाज जो पेड़ों के बीच से ऐसे बह निकली जैसे कोई नदी चट्टानों के बीच से अपना रास्ता बना रही हो। अपनी सामान्य दहाड़ के बजाय पहली बार उसने गर्मजोशी से जवाब दिया। उसकी आवाज, जिससे अक्सर डर लगता था, अब धीरे से बोली, सच में छोटे खरगोश, सम्मान राजा बनाता है, डर नहीं। इस रहस्योद्घाटन के साथ जंगल धीरे धीरे बदल गया। दूसरे जानवरों ने इसे कमजोरी नहीं, बल्कि सच्चे नेतृत्व के उदय के रूप में देखा। शेर ने अपनी नई समझ से एक ऐसा राज्य बनाना सीखा जहां सद्भाव का बोलबाला हो और हर प्राणी की अपनी आवाज हो। हालांकि वह राजा था, उसने महसूस किया कि असली ताकत उन सभी के बीच साझा सम्मान में निहित है। और इस तरह जंगल में उगते नए सूरज के नीचे डर दूर हो गया और उसकी जगह आपसी सम्मान और प्रेम की ताज़ा हवा ने ले ली।